हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल टेक न्यू। आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं कॉस्मिक बाइट से आने वाला एक मैकेनिकल कीबोर्ड जिसका मॉडल नंबर है CBGK13। बॉक्स के फ्रंट की बात करें तो आपको यहाँ पे कॉस्मिक बाइट की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। कीबोर्ड में आपको RGB का सपोर्ट भी मिल जाएगा, जिसमें आपको कलरफुल स्टेडी इफेक्ट, कलरफुल इफेक्ट, रेनबो इफेक्ट, रिपल इफेक्ट, स्क्रैम्बल इफेक्ट, स्नेक इफेक्ट, स्ट्रीमिंग इफेक्ट एंड रिपल इफेक्ट विद स्पीड कंट्रोल देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको एक कीबोर्ड का ओवरव्यू देखने को मिल जाएगा बॉक्स के ऊपर। कीबोर्ड के की स्पेक्स की बात करें तो आपको इसमें मैकेनिकल ब्राउन स्विचेस देखने को मिल जाएंगे और इसमें आपको 50 मिलियन स्टॉक का लाइफ स्पैन देखने को मिल जाएगा। इस कीबोर्ड में आपको एंटी घोस्टिंग देखने को मिल जाएगी और इसमें रेनबो LED इफेक्ट्स भी देखने को मिल जाएगा आपको और मल्टीमीडिया शॉर्टकट्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए बॉक्स की अनबॉक्सिंग की तरफ बढ़ते हैं। बॉक्स में आपको मेन यूनिट कीबोर्ड देखने को मिल जाएगा। चलिए इसको साइड में रखते हैं और देखते हैं बॉक्स में हमको और क्या क्या देखने को मिल जाएगा। और बॉक्स में आपको यहाँ पे एक यूज़र मैनुअल मिल जाएगी और उसके साथ ही आपको एक की कैप ओपनर भी मिल जाएगा। तो मेन यूनिट की तरफ बढ़ते हुए कीबोर्ड को अनरैप कर लेते हैं। कीबोर्ड देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है और काफ़ी हैवी है। आपको यहाँ पे एक रेगुलर केबल देखने को मिल जाएगी जो कि गोल्ड प्लेटेड USB के साथ आती है। आपको इसमें ब्रेडेड केबल देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि कंपनी ने पहले इसकी कॉस्ट कटिंग काफ़ी की है और इसके प्राइस के हिसाब से आई थिंक रेगुलर केबल विल बी परफेक्ट फॉर अस। कीबोर्ड के कीज़ की बात करें तो काफ़ी टैक्टाइल एक्सपीरियंस मिलेगा आपको क्योंकि ऑटोमे के स्विचेस काफ़ी टैक्टाइल होते हैं। यहाँ पे आपको क्रोम बेजल्स देखने को मिल जाएंगे और कीबोर्ड पूरा मेटालिक है और साइड में आपको एल्यूमिनियम फ्रेम देखने को मिल जाएगा जो कि काफ़ी स्टेडी है और काफ़ी शाइनी है। और बैक साइड देखें कीबोर्ड की तो यहाँ पे पूरी प्लास्टिक बिट देखने को मिल जाएगी जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक यूज़ किया गया है। यहाँ पे आपको यहाँ पे रबर पैड्स भी देखने को मिल जाएंगे और बीच में आपको एक कॉस्मिक बाइट का स्टिकर देखने को मिल जाएगा। तो हम आगे